दोस्तों पहले मैं इस बाइक की आवाज़ चेक करवाना चाहूँगा। ये देखें, आवाज़ चेक करें आप इसकी। जी तो दोस्तों आवाज़ आपने चेक की होगी। अब मैं आपको बताता चलूँ ये आवाज़ किस चीज़ की है, किस टाइम पर आती है, कौन कौन सी बाइक में ये ज़्यादा फॉल्ट होता है, तो इसका तरीक़ाकार सब का सब, इस पर कितना ख़र्चा होता है, कितना टाइम लगता है, सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं कलीमुल्लाह फ़ैरत और आप देख रहे हैं कलीम ऑटो यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम चाइना 70 सीसी बाइक की जो ये साइड से आवाज़ आ रही है, इंजन की आवाज़ जो आपको मैंने चेक करवाई है, तो ये किस टाइम पर आती है और इसको तब्दील करने पर कितना टाइम लगता है, कितना ख़र्चा होता है, कौन कौन सी चीज़ें नहीं डालनी पड़ती है, किस तरह से इस फॉल्ट से बचा जाए, सारी की सारी तफसील मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले हम इस बाइक की मैग्नेट साइड को खोलेंगे, कोयल प्लेट को खोलेंगे, तो यहाँ पर ये देखिए टाइमिंग चैन और रूलर सेट मैं आपको चेक करवाना चाहूँगा। तो इससे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि जब ये बाइक में आवाज़ आती है तो इसकी आवाज़ इस तरह से महसूस होगी जैसे आपकी बाइक के इंजन में से कनेक्टर राड की आवाज़ आती हो, लेकिन कनेक्टर राड की आवाज़ ये नहीं होती। अब मैं आपको ये भी बताता चलूँ किस टाइम पर ये आवाज़ आना शुरू होती है। उससे पहले आप ये देखें, मैंने ये टेंशन राड को बाहर निकाला, इसके ऊपर रबड़ लगी होती है, इसके नीचे गोली होती है, इसका प्रेशर भी ठीक होना चाहिए, इसकी रबड़ भी ठीक होनी चाहिए, लेकिन ये रबड़ इसकी डैमेज है। उसके बाद और भी जितने पार्ट्स हैं वो भी हम बाहर निकालेंगे, बाहर निकाल के बाद हम उसकी भी आपको चेकिंग करवाएंगे। तो दोस्तों बात हो रही थी ये आवाज़ जो है किस टाइम पर आना शुरू होती है। जब आप अपनी बाइक का ऑयल टाइम पर तब्दील नहीं करवाते तब ये आवाज़ आना शुरू हो जाती है। इंजन में ऑयल की मिकदार कम हो जाती है तो ठीक से इन पुर्जों को ऑयल मिल नहीं पाता, इसलिए इसकी आवाज़ आना शुरू हो जाती है। तो दोस्तों जब टाइमिंग चैन की आवाज़ आना शुरू होती है तो सिर्फ़ और सिर्फ इसमें क्या टाइमिंग चैन ही डलती है? नहीं दोस्तों, टाइमिंग चैन के साथ और भी पार्ट्स डलते हैं। ये देखें, ये मैं इसके रूलर आपको चेक करवाना चाहूँगा, ये भी घिस चुका है। तो ये सिर्फ टाइमिंग चैन इसमें नहीं डालनी पड़ती, इसके साथ और भी जो पार्ट्स होते हैं, ये देखें जिस तरह के ये एल पंप की गराई, इसकी भी हम चेकिंग करेंगे। अगर आप टाइमिंग चैन की आवाज़ आती हो और बाइक चलाते रहें, इस पर तवज्जो ना दें, तो इसके और भी पार्ट्स ख़राब हो सकते हैं। तो ये यूनाइटेड 70 सीसी बाइक मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो सामान नए डालने से पहले हम इसको वॉश करेंगे, वॉश करने के बाद हमने जोन से पार्ट्स इसमें नए डालने हैं वो भी मैं आपको दिखाता चलूँ। तो दोस्तों ये देखें, मैग्नेट साइड हमने खोली है, उसके बाद कोयल प्लेट खोली है, फ्रंट टाइमिंग चैन वाली प्लेट को भी हमने खोला है। तो दोस्तों फिटिंग करने से पहले अच्छे तरीके से हम वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद अब इसके अंदर ऑयल भी नया डलेगा। तो ये पार्ट्स पुराने थे जोन से हमने निकाले थे, तो ये पार्ट्स नहीं है। टाइमिंग चैन ये देखिए नहीं डालेंगे हम, इसके रूलर सेट नहीं डालेंगे। तो ये पुराना भी मैं आपको चेक करवाता जाऊँ। ये देखिए नए की हालत आप देखिए और पुराने की देखिए किस तरह से ये घिस चुका है। इसी तरह से ये छोटा रूलर जो सा है ज़्यादा ख़राब नहीं होता हर बाइक में। तो ये टशन राड की रबड़ है, ये भी मैं आपको चेक करवाना चाहूँगा। ये हार्ड हो चुकी है तो इसको नरम होना चाहिए, तभी इसका भी आवाज़ में काम होता है। तो दोस्तों टाइमिंग चैन डलेगी, इसकी टशन राड की रबड़ डलेगी और मैग्नेट सील, उसके आई रिंग डलेंगे और इसके रूलर वगैरह। तो ये सारा सामान डलेगा। सिर्फ़ और सिर्फ टाइमिंग चैन नहीं डालने से इसकी आवाज़ बंद नहीं होगी, और भी पार्ट्स हमें डालना पड़ेंगे। तो बात करते हैं इस पर ख़र्चा कितना होगा। बाइक मुकम्मल करने के बाद जोन से पार्ट्स इसमें नए डलेंगे, उसके एवरेज निकाली जाएगी, उसके बाद फिटिंग के पैसे बताएंगे, तभी इसकी बाइक के मुकम्मल ख़र्चे की डिटेल मैं आपको इसकी वीडियो में एंड में बता दूंगा कि इस पर ख़र्चा कितना होता है और टाइम कितना लगता है। तो नई टाइमिंग चैन की अब हम फिटिंग करने लगे हैं। फिटिंग का तरीका भी ये देखें ईजी है। फ्रंट साइड से हमने इस टाइमिंग चैन को वेट वाली साइड पर लेकर आना है, तो वहाँ पर वेट के ऊपर लगा देना है। उसके बाद रूलर की सेटिंग करेंगे, सुराख इसका सामने करने के बाद इसका बोल्ट लगा देंगे। बोल्ट लगाने के बाद इसको घूमना चाहिए बिल्कुल ईजी, वो भी हम इसकी चेकिंग कर चुके हैं। ये देखें बिल्कुल सही तरीके से घूमना चाहिए। तो अब हम इन्हें इसके ऊपर छोटे रूलर को लगा देना है। तो फ्रंट पे जो सा इसकी गरारी होती है, टाइमिंग चैन वाली गरारी, उसको हम लगाएंगे। तो अब बारी आ जाती है ये टशन राड की। तो टशन राड हम इसका चेक कर चुके हैं, इसका प्रेशर बिल्कुल ठीक है, गोली इसकी बिल्कुल ठीक है। स्प्रिंग लगाने के बाद इसके भी हमने बोल्ट को लगा देना है। बोल्ट लगाने के बाद हमने इसकी वर्किंग चेक करनी है। वर्किंग किस तरह से चेक करनी है ये भी मैं आपको दिखाता चलूँ। ये देखें ऐसे इसकी वर्किंग बिल्कुल ठीक होनी चाहिए, इसको रुकना नहीं चाहिए। अगर ये रुकता है यहाँ पर तो इसका फॉल्ट है। ये भी टाइमिंग चैन फिर थोड़े दिनों के बाद आवाज़ देना शुरू हो जाएगी।
तो इसलिए जो से पार्ट्स की फ़िटिंग करनी है उसकी चेकिंग भी लाजमी करनी है। तो ग्रीस लगाएंगे हम इस सील फिटिंग करने से पहले। ग्रीस इसलिए लगाना होती है ताकि सील की फ़िटिंग बिल्कुल आराम के साथ हो जाए और अपनी जगह पर ये सही सतह पर बैठ जाए। तो इसके ऊपर हम रिंग लगाएंगे, रिंग के ऊपर भी हम ग्रीस लगाएंगे ताकि फ़िटिंग के दौरान अक्सर जो उनसे ये रिंग कटना शुरू हो जाते हैं, कट जाते हैं, ठीक से बैठते नहीं हैं या फिर हथौड़ी से चोट लगाना पड़ती है। तो इसलिए इसके रिंग के ऊपर हम ग्रीस लगाएंगे। तो छोटे रिंगों की फ़िटिंग करते हुए भी हम यहाँ पर ये देखें ग्रीस लगाएंगे ताकि ये भी अपनी जगह पर आराम से बैठ जाए। तो अब हम इसको फ़िटिंग करते एक चीज़ और का ख्याल रखना है, अक्सर मैग्नेट साइड से जो सी ये सील हमने डाली है फ़िटिंग करते हुए ये सील ज़ाया हो जाती है, तो इसका भी हमने ख्याल रखना है। यहाँ पर कॉइल प्लेट के 2 पेच लगे होते हैं, इन दोनों पेचों को लगाएंगे। पेचों को लगाने के बाद इसको टाइट करेंगे। टाइट करने के बाद अब हम मैग्नेट को लगाएंगे, फिर इसका टाइमिंग बांधना होगा। सबसे अहम जो ज़रूरी बात है वो टाइमिंग की है। अगर आप खुद अपनी बाइक में इसकी फ़िटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पर टाइमिंग मैं आपको चेक करवाता चलूँ, ये इसका मेन पॉइंट है। अगर ये ठीक से नहीं बंधा होगा या ठीक से नहीं इसकी फ़िटिंग करेंगे आप, तो आपकी बाइक स्टार्ट नहीं होगी। दोस्तों मैग्नेट हमने टाइट कर दिया है, तो अब बारी आ जाती है टाइमिंग की। ये देखिए टी का निशान यहाँ पर कट लगा हुआ आपको नज़र आ रहा होगा इंजन पर, यहाँ पर होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर एक डॉट्स होगा, ये नुक्ता आपको होगा, यहाँ पर पेचकस हम सीधा रखेंगे, यहाँ पर भी एक कट बना हुआ है तो यहाँ पर आना चाहिए, लेकिन इसका टाइमिंग आउट है। तो इस तरह से बराबर होना चाहिए, इसको टाइमिंग की सेटिंग कहते हैं दोस्तों। ये देखें ये जो सा आपको नुक्ता नज़र आ रहा है, तो साइड पर जो उनसा कट लगा हुआ है, इस तरह से हमने पेचकस को सामने रखना है। यहाँ पर टॉप पोजीशन पर होना चाहिए मैग्नेट, ये टी का निशान यहाँ पर होना चाहिए। तो ये सही तरीका मैंने आपको जो सा मेन पॉइंट पूरी मुकम्मल वीडियो में बताया है, ये इस तरह से इसकी टाइमिंग की सेटिंग हो चुकी है। तो अब हम केम के अंदर जो उनसे इसके सुराख होंगे उनको सामने लाएंगे बोल्ट कसने से पहले। ये देखें यहाँ ऐसे इसके सुराख सामने बराबर होंगे, तभी हम इसके बोल्ट लगाएंगे। ये तो दोस्तों बाइक अब कंप्लीट तकरीबन हो चुकी है। तो अब इसके एस्टीमेट की बात करें, इस पर ख़र्चा कितना है, तकरीबन 1000 रुपये के करीब इसकी बमाए फिटिंग इस पर ख़र्चा होगा। तो आपने इससे किस तरह से बचना है, अपनी बाइक में इसका ऑयल टाइम पर तब्दील करवाना है। और टाइमिंग चैन पर थोड़ी सी भी अगर आवाज़ पैदा हो तो आपको चाहिए आप फौरी उसकी चेकिंग करवाएं, ताकि हो सकता है अगर आपकी बाइक की टाइमिंग चैन ना ही नहीं डालनी पड़े। तो उसको स्टार्ट करेंगे, इसकी आवाज़ मैं आपको चेक करवाना चाहूँगा। तो ये देखें दोस्तों बिल्कुल बेहतरीन इसकी फिटिंग हो चुकी है, आवाज़ भी साउंड हो चुकी है। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो कमेंट्स में अपनी राय का आज़ाद ज़रूर करें।